पूछ रहती भाव मैं नई ग्रुप से बोले नाम कलवाड़ी छे कहता अंगा मंजा करिए गुण है मैं एक रोज भी उसको जाकर खाना दाल भूख लगता है मैं पूछी सोते अब हमारा सलीम मार मार तोड़ तोड़ को कौन रहते तो कुछ भी देखो तो कहता अपन कहते उनका देखे तो हम ना हमारा जोर देखे तो सूरत उठाएंगे मैरिज घर में रहेंगे तो ना मेरी बेटी आएगी तो इना मान जाती कि हमें पोटी डालेंगे कौन भी खाना घाटा मैं अभी दे काम मैं करेंगी मैं पका डालेंगे चूल्हा कने किसी भी अब भी मेरा घर को आएगा तो किसी भी चूल्हा कने मैं छोड़ूंगी नहीं मैं पकाती सो मुझे मजा मैं रात से दूसरा आगे कौन पकाती ना खाएंगे नहीं हां उसके बाद नाश्ता तरीके से ना दाल चूल्हा बनाने का हां ये नो बोल को दे देना तो हमारा मान जैसे अगला न रुला देते ये पण ये तो वो देखो कैसे राती बच्चा भी देखमा मार तो मार वैसा चल जामा एक बात बोल रहा तो मेरा दिल में बैठ गया तो अम्मे अलग कर देगी मैं अम्मे इंदा मैं खेली तो अम्मे इंदा कितना गला दे वाली को रामा अम्मा आजा अम्मा हां अम्मा आ जाऊंगा रेगिंगी तो बात गए तो चिल्ला ली हां जग मंजे जग कर बुलाते हैं पर गति देखिए आ गई ना आ बाहर गई ना तो जगह तो आजा कार तोड़ के द्वारा आजा बाहर गई ना हां ले ऑन मत हां सब क्या करेगी हां इसे तो अदन दे दे दादन लग गई कार तक में होता है बस कंदा खाना होता है बद्दी मां आगे जो इसे 1 बजे कंदा 2 बजे कंदा घंटा देर से 2 बजे तो खाना लेंगे 3 बजे तो ना तो जाना 2 बजे रेडी कर तो खाना का जरूरत बैठ कर 2 बजे 8 बजे निकलना ये इंटरनेट का सारा चले इसमें काम जाएगी गाने में मैं चला के अब ये बात है ना बोली सास लड़ाई दे क्या भी बोले था सेठ बोले कि क्यों हम बोले को मार नहीं चढ़ी राजन की दुकान में ना इतना मना के संडे ये बोले तो क्या करते सास को नहीं दिखे ये पाव तो कम लेकर के मम्मा दाता है तो तब अलग गए रहेंगे घर पे दाता मेरा काम में चले अति दावा के बच्चे को ना कहता दूर को ना तनाकरी करेंगे खुद बीच रे मैं एक चीज बात ही भाई के ना क्या बोल कर रहे माने आपा ये सब कुछ समय क्या आपा भाई के बच्चा दिलेर सब बात कर भाई आको बोल मतलब भाई के ना बात करना होता नहीं आपको वो रोना रोता बागर में बैठ भाई अकल कच्चा में गालियां देकर बोल कर के आपा मद्रास वाले सब पढ़ेंगे आपा उसका हर बता क्या आप अच्छा है हमारा हाय बस बोले हाय बस भाई की मिला बात करना नहीं भाई मंद गालियां देते हैं आपा तू चुत्ता कच्चा बात करेगी तो मैं एक चीज बात